अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हमारे पास है पेटल एंड क्रूज़र और मॉडल जो है वो 2018 मॉडल है। इसमें जो इंजन आता है वो 1 VD आता है, 4.5 आता है, डीजल है V8। कस्टमर कंपनी की गाड़ी में जो है ना पिकअप का इशू आ रहा है, गाड़ी का पिकअप भी नहीं है और दूसरा नॉकिंग भी करता है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ आप लोगों के साथ। मैंने इसको स्कैनर लगाया है, डायग्नोस कर रहा हूँ पहले DTC फॉल्ट, दोबारा इसको रीड करता हूँ। नो फॉल्ट डिटेक्टेड है, कोई चीज़ इसमें नहीं है। और गाड़ी में अगर आप लोगों को इंजन साइड आपको लेकर आऊँ ना, तो इंजन में थोड़ा वाइब्रेट है, एक आगे, दूसरा जब इसको एक्सीलेटर करेगा तो ये नॉक भी करता है। जैसे इसको मैं एक्सीलेटर दूंगा ना, बेस पावर का इशू भी है। ये मिस फायरिंग आ रहा है, ये जब एक्सीलेटर करेगा तो मिस फायरिंग जो है ना ये आ रहा है। तो अभी करना क्या है, क्योंकि ट्रबल कोड तो नहीं है, तो अभी जाएंगे एक्टिविटी टेस्ट में। एक्टिविटी टेस्ट में जो है ना इसका कट फ्यूल करेंगे हम, कंट्रोल सोनोराइड सिलेंडर फ्यूल कट। ओके, ऑन डाटा, क्योंकि ये गाड़ी वी है, पहला फर्स्ट सिलेंडर हम चेक करेंगे, जो इंजेक्टर है इसका फ्यूल कट करेंगे क्या ये सही है। अभी मैं सेकंड को करता हूँ ना, क्या इधर आवाज़ चेंज, इधर आवाज़ गाड़ी जो है ना चेंज करता है। स्कैनर को मैं बाहर निकालता हूँ ना, क्या तो सही समझ आए। ये अभी फर्स्ट नंबर है, सेकंड करूँगा, ये भी ओके है, थर्ड ये भी क्लियर है, फोर ये भी ओके है, फाइव ये भी सही है, सिक्स ये भी ठीक है, सेवन जो है ना सेवन में सेम टू सेम है ये वाली, एट भी करूँगा, एट भी ठीक है, ये एट में है। ये जो सेवन है ना, सेवन में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। ये अभी जैसे मैं इसको ऐड करूँगा, ये सही परफेक्ट काम करता है। जो सेवन नंबर है ये वाली, ये काम नहीं करता। ये सेवन नंबर है किधर, ये इसका फ्रंट है, ये इसका सेवन है, ये इसका सेवन है। डीजल मैंने पहले भी चेक किया है, प्रेशर सही आ रहा है और करंट भी ठीक है, क्योंकि अभी मैंने जो है ना इसको फिल कट की है, तब गाड़ी में कुछ फ़र्क नहीं आ रहा है ना। देखिए ऐसे मैं एक्टिविटी टेस्ट से निकलूँगा ना तो गाड़ी में और मसला आएगा। ये आज इसका कोड क्लियर करेंगे। अभी जिस टाइम कोड क्लियर ना होगा ना, तो ये गाड़ी इसी तरह मिसिंग करेगा, रेस नहीं लेगा, क्योंकि ग्रेप जो निकला हुआ था पहले।
ओहो, ट्रिपल कोड फ्यूल इंजेक्टर ड्राइव सर्किट वहाँ ये CDI का कोड आ रहा है। करते हैं इंजन ऑफ। ignition on। ओके, तभी इसको मैं रोड ट्राई भी लेता हूँ, क्या है कितने तक गाड़ी जाते है कितने तक नहीं जाते। अच्छा जी, तो चलो अभी इसका रोड ट्राई लेते हैं, क्या करते हैं। गाड़ी जब दूसरे गियर में आप उठाएगा तो इसमें नैकिंग महसूस होगा, थोड़ा दिस पावर का आ रहा है। ये दूसरा गियर में हल्का एक्सीलेटर भी साथ में मिसिंग आ रहा है, नैकिंग भी आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो इंजेक्टर है ये प्रॉपर काम नहीं करता है, या लीकेज है या ब्लॉकेज है। तो इसको रिमूव करेंगे, देखते हैं स्टेप बाय स्टेप वालों के साथ दोबारा मैं चेक करूँगा कि मसला हल होता है या नहीं। कैनन है क्रूज़र का, ये वाला इसका इंजन है ना V8, ये 7 नंबर है और ये जो है ना 5 इसका खोला हुआ है। अच्छा जी, जैसा आप लोग देख सकते हैं तो हमने अर्जी इसका फिटिंग की है, इसको सेट करेंगे। अभी इंजेक्टर मैंने इधर लगाया है, तो इसका जो CRV का मोनोरेल टेस्टर है इसको ऑन करेंगे। तो जो हमारे पास इंजेक्टर है वो डेंसो का है, तो हमने सेलेक्ट करना है डेंसो, ठीक है। तो इसके साथ इसका फल्स ये चीज़ें कम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो 2.4.7 पॉइंट इस तरह कुछ रखना है। ये 7.0 नीचे 24-20 की को भी करना है। तो इधर लिखे है रन, ठीक है। तो अब इसका हम ग्रिप लगाएंगे, इसको थोड़ा प्रेशर बनाते हैं। तो इंजेक्टर जो पहला हम इसका चेक करेंगे वो लीक चेक करेंगे। प्रेशर डाउन हो रहा है तो ये लीक है। दूसरा इसका भी स्प्रे टेस्ट करेंगे, इसको ज़ीरो करते हैं। ओके, तभी ग्रिप लगाएंगे, इसका स्प्रे चेक करेंगे।
तो इसका रिटर्न भी नहीं आ रहा है और आगे स्प्रे भी नहीं कर रहा, तो ये ब्लॉक है। तो इंजेक्टर जो है ना ये ब्लॉक है, इसको भी खोलना है। एक मिनट, इंजेक्टर खोल दिए, प्रेशर सही आ रहा है। तो ये जो इंजेक्टर है ना ये ब्लॉक है। तो अभी इसका जो इंजेक्टर है इसका पार्ट्स मिलते नहीं है, तो ये कंप्यूटर में इंजेक्टर इसका चेंज करेंगे। वैसे इसका ये नोज़ल जो है ना ये खुल जाता है ऊपर से, ये सोनोलाइट। तो इंशाल्लाह भी इसको दूसरा देखते हैं, चेक करते हैं, फिर आप लोगों के साथ में जो नया है वो भी चेक करवा लेता हूँ। तो इसका ये सिंपल ये प्रोसेस है। तो इसके साथ इधर ये जो है ना आपने स्टॉप करना है, ठीक है। ये स्टॉप हो गया, ठीक है। ये फोन ओके।